भले ही मार्केट में कितनी ही नई नई गाड़ियां आ जाएं, बट ब्रेजा की काट आज तक कोई गाड़ी कर नहीं पाई है। इस गाड़ी की सेल पहले भी काफी ज्यादा होती थी एंड अब भी ये गाड़ी टॉप पर ही रहती है सेल्स के मामले में। अब क्योंकि कार के अंदर हमें इतने बढ़िया लुक्स मिल जाते हैं और इंटीरियर में भी सभी बेसिक फीचर्स मिल जाते हैं और साउंड सिस्टम में भी इसके 6 स्पीकर काफी बढ़िया काम करते हैं। कार में सनरूफ मिल जाती है एंड स्पेशियस कैबिन मिल जाता है, जो कि इस कार को एक मोस्ट प्रैक्टिकल कार बनाता है एंड 360 डिग्री कैमरा जैसे फीचर्स भी मिल जाते हैं। एंड मेन अट्रैक्शन है इस कार का बैक लुक। काफी लोग इस कार के बैक लुक को रेंज रोवर वाला लुक बताते हैं और इस कार में एक और बढ़िया बात है, ये कार